बुलंदशहर में फौजियों के गांव से उठी आवाज, आतंकवाद का खत्म करे मोदी सरकार। गुस्से से एक्स पीएम चौधरी चरण सिंह के पैतृक में गांव के लोग, सैकड़ों रिटायर्ड फौजियों का फूटा गुस्सा। बोली पूर्व सैनिक रैली छोड़े, आतंक मिटाए पीएम। पुलवामा में हुई दुस्साहसिक घटना के देश भर में लगातार आतंकवाद के खात्मे के लिए तरफ मांग उठ रही है। वहीं आज बुलंदशहर जिले के सबसे बड़े गांवों को शुमार फौजियों के गांव के तौर पर पहचाने जाने वाले गांव भटोना में पूर्व सैनिकों और युवाओं ने शहीद स्मारक पर शहीदों को श्रद्धांजलि दी और पाकिस्तान का पुतला फूंककर अपने गुस्से को इजहार किया। काबिले गौर है कि बुलंदशहर जनपद का यह गांव सैनिकों का गांव के तौर पर पहचाना जाता है। यहां हर परिवार से कोई न कोई देश सेवा में है। पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के गांव के तौर पर भी भटोन की रक पहचान है। सेना की तैयारी में जुटे जवानों ने सरकार के आतंकवाद को खत्म करने की मांग की। क्या नाम आपका? मेरा नाम राजीव कुमार है। मेरा ये कहना है श्रीमान जी, जो भी मैं एक फौजी से रिटायरमेंट हूँ और मेरा गांव भटोना है। मेरे गांव में फौज के आदमी ज़्यादा हैं, लेकिन जो ये पाकिस्तान ने हरकत करी है खिलौनी हमारे फौजी भाइयों के साथ, ये बिल्कुल बहुत ही शर्मनाक बात है। हाँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अब मैं श्री माननीय मोदी जी से ये कहूँगा कि जो ये सीना अब दिखाने का समय आया है और मोदी जी जरूर इस कार्य को पूरा करेंगे। पाकिस्तान का नामो निशाना में कभी खत्म चाहिए, खत्म। जितने भी यहाँ जाते हैं सप्लाई सब कुछ बंद कर दो, उनका कुत्ते इनका खत्म कर दो 1 मिनट में। पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद। पाकिस्तान से 10 गुना ज्यादा हथियार है, वे किस काम आएंगे? वो किस लिए है इतने हथियार, इतनी मिसाइल, इतने परमाणु बम किस काम के लिए? वो किसके लिए है, किस लिए रख रखे है? वो सिर्फ 26 जनवरी 15 अगस्त परेड में दिखाने के लिए है। इतने परमाणु बम है, इतनी मिसाइल है हमारे पास, अग्नि मिसाइल, पृथ्वी मिसाइल, इतनी मिसाइल है, किस लिए है? अगर एक मिसाइल भी, अग्नि 5 भी अगर। बुलंदशहर से यतीन खत्री की रिपोर्ट, समाचार इंडिया न्यूज बुलंदशहर।